Hello everyone. Good morning, my dear students. Yes, beta. Let's start with our today topic. Today we are going to do an interesting poem, and the poem name is Trains. Poem name is Trains. आप सभी ने ट्रेन्स देखी हैं, ठीक है? आप सभी ने उसमें बैठ के विजिट भी किया होगा, इधर उधर आप गए भी होंगे. So let's start with the poem विच इज़ रिलेटेड टू ट्रेन्स, जो कि ट्रेन से रिलेटेड है. और ये एक फ़नी इंटरेस्टिंग पोएम बनाई गई है, ठीक है ना. देयर इज़ लॉट्स ऑफ इमेजिनेशन. देखो, इमेजिनेशंस की गई हैं कुछ, और कुछ ट्रेन्स के यूजेस भी बताए गए हैं कि वाई द ट्रेन इज़ यूजफुल फॉर अस. ओके, लेट्स स्टार्ट विद द रीडिंग ऑफ दिस पोएम. Firstly, the poet of this poem is James S. Tippett. Okay. James S. Tippett is the poet of the poem. जो पोएम का लिखता है ना, उसको पोइट बोला जाता है. और जो चैप्टर होता है, जो कोई स्टोरी होती है, उसको राइट करता है, उसको राइटर या ऑथर बोला जाता है. द पोएम नेम इज ट्रेन्स. ओवर द माउंटेन्स, ओवर द प्लेन्स, ओवर द रिवर्स, हेयर कम द ट्रेन्स. क्या बोला गया है? ओवर द माउंटेन्स, पहाड़ों के ऊपर. ओवर द प्लेन्स, या फिर पहाड़ों से उतर के आते टाइम समतल मैदान में. ओवर द रिवर्स, नदियों के ऊपर से. हेयर कम्स द ट्रेन, हेयर कम्स द ट्रेन, रेलगाड़ी आती है. कि ट्रेन्स किस तरह से विजिट करती है. कभी वो पहाड़ों के ऊपर, कभी वो प्लेन समतल मैदानों में, कभी वो रिवर्स को क्रॉस करती आती है. इस तरह से ट्रेन से विजिट करती है. कैरी पैसेंजर्स, कैरिंग मेल, ब्रिंगिंग देयर प्रीशियस लॉट्स इन विदाउट फेल. कैरिंग पैसेंजर्स, पैसेंजर्स क्या होते हैं? यात्री होते हैं. जो ट्रेन के अंदर जो बैठे होते हैं ना, जो विजिट कर रहे होते हैं, जो यात्रा ट्रैवल कर रहे होते हैं, दे आर कॉल्ड पैसेंजर. कैरिंग मेल्स, और अपने साथ जब ये ट्रेन आती है तो कुछ इम्पोर्टेंट पेपर्स लाइक मेल्स, लेटर्स भी साथ में लेकर आती है. ब्रिंगिंग देयर प्रीसियस लॉट्स इन विदाउट फेल. ब्रिंगिंग देयर प्रीसियस मीन्स कीमती. और ये अपने कीमती लोड्स मीन्स बाहर मीन्स वेट से नहीं, जो लोड होता है, सामान होता है, उसको लेकर आती है. इन विदाउट फेल मीन्स कोई भी फेलियर नहीं होता. वो किसी इस काम को अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचाने में कभी भी फेल नहीं होती, मीन्स असफल नहीं होती. अंडरस्टैंड ना स्टूडेंट अंडरस्टैंड? ओके बेटा. नेक्स्ट वन इज thousands of red cars all rushing on through day and darkness, through dusk and dawn. Thousand of freight cars. Thousand of freight cars means ये जो कार्स होती है ना, थाउजेंड्स की काउंटिंग में ये जो कार हैं, जो मालगाड़ी होती है उसमें कार्स होती हैं, उनको लोड करके लेके आ सकती है. ट्रेन में इतनी कैपेसिटी होती है कि वो इतने लोड को कैरी कर सके. ऑल रशिंग ऑन थ्रू डे एंड डार्कनेस. ऑल रशिंग ऑन, और ये हमेशा भरकर चलती है, ये हमेशा फुल होकर चलती है. थ्रू डे एंड डार्कनेस मीन्स डे, दिन के समय में भी, और डार्कनेस मीन्स अंधेरे में भी. थ्रू डस्क एंड डाउन, और ये डस्क मीन्स होता है शाम की बेला, जो शाम का इवनिंग टाइम होता है ना, हल्का हल्का ढलता हुआ दिन होता है उस समय. एंड डाउन मीन्स उदय, मॉर्निंग में जब सनराइज़ होता है तो उस टाइम भी ये उदय के टाइम पर मीन्स सनराइजिंग के टाइम पर भी ये चलती रहती है. ट्रेन्स नहीं रुकती हैं. दे वर्क्स डे एंड नाइट विदाउट स्टॉपिंग. नेक्स्ट वन इज ओवर द माउंटेन्स, ओवर द प्लेन्स, ओवर द रिवर्स, हेयर कम द ट्रेन्स. फिर बोलता है कि देखो ट्रेन आ रही है, कभी माउंटेन्स पहाड़ों से आती है, कभी प्लेन्स में समतल मैदानों में ट्रैवल करती है,
कभी वो रिवर्स को क्रॉस करती है. Here comes a train. देखो देखो, ट्रेन आ रही है. Understand everyone beta? It is very interesting and easy poem. Okay? Read this poem carefully and complete the chapter in your NCERT book. There are just only 3 pages in NCERT book and they are very easy. You have to find out the exercise of these chapter yourself and fill in your NCERT book. Clear to all beta? Thank you and have a nice day.